अस्सलाम वालेकुम। स्वयं मोबाइल लैब में खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए शुरू करते हैं एक नई वीडियो के साथ। मेरे पास ये एक मोबाइल है नोकिया 106 और इसमें माइक का इशू है, माइक का प्रॉब्लम है, तो उसको हमने सॉल्व करना है। और जो नोकिया में माइक तब्दील करने से शोर का मसला पैदा होता है, उस पर भी मैं इस वीडियो में बात करूँगा, तो वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। तो आइए शुरू करते हैं। मोबाइल जो है उसको मैंने बैटरी वगैरह हटाकर सिम निकाल कर मैंने उसको ओपन किया। यहाँ पर आप देखें कि मोबाइल ओपन हुआ और ये देखें इसमें ये माइक है, ये ओरिजिनली माइक इसमें इस तरह लगा होता है। अगर माइक का मसला हो और आप उसको ऐसे ही ओरिजिनल माइक से रिप्लेस कर दें तो माइक तब्दील करने से नोकिया में जो शोर का मसला होता है वो नहीं होगा। और अगर आपके पास इस तरह ओरिजिनल माइक दस्तयाब ना हो तो उससे आगे क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। इस तरह माइक तब्दील करने के लिए जिस तरह मेरे पास ये एक दूसरा सर्किट है नोकिया का फ़ोन 206, इसका माइक जो है वो भी इसी नौइयत का है, तो वो आप इसमें रिप्लेस कर सकते हैं। लेकिन नीचे की साइड पे ये इनर पैड लगा हुआ है, मैं हीट गन से इसको हल्का सा हीट कर देता हूँ। उससे फ़ायदा ये होगा कि जो इनर पैड है ये ख़राब होने से बच जाएगा। अगर मैं इसी तरह इसको गर्म किए बगैर उतारने की कोशिश करूँगा तो ये ख़राब होगा। तो मोबाइल को मैंने हल्का सा गर्म किया और नाखून से या कोई भी बारीक चीज़ आपके पास हो तो इस तरह आप ये इनर पैड जो है इसको उतार कर साइड पे रख दें। उसके बाद मेरे पास ये मैग्नेट प्लेट, आपके पास जो भी चीज़ हो तो उससे आप बोर्ड को फिक्स करें और माइक को रिमूव करें। माइक जो है वो हम बाज़ दफ़ा जो माइक है वो हम बाज़ दफ़ा काविये से भी रिमूव कर लेते हैं, लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है काविये से माइक रिमूव करने से माइक के जो नीचे पॉइंट हैं बोर्ड पर दो दायरा सा बना होता है, एक सेंटर पॉइंट होता है, एक साइड पॉइंट होता है। तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि काविये से रिमूव करने से वो पॉइंट टूट जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। तो उसके लिए आप हीट गन का इस्तेमाल करें तो बोर्ड ख़राब नहीं होगा, बल्कि अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा इस तरह रिमूव करने का। तो माइक को मैंने रिमूव कर दिया है। रिमूव करने के बाद जो ज़रूरी काम है वो यह है कि आपने माइक उतारने के बाद जो ज़रूरी काम है वो ये है कि आप माइक के पॉइंट मल्टीमीटर से चेक कर लें। मल्टीमीटर को आप पहले चेक कर लें। उसके बाद जो ब्लैक टेस्टिंग लीड है इसको आपने ग्राउंड पे कहीं भी पतरी पर रख लेना है और उससे चेक करना है बाहर वाला पॉइंट। आपने चेक करना है कि मीटर काम कर रहा है या कितना काम कर रहा है, और उसके बाद आपने चेक करना है सेंटर वाला पॉइंट। तो ये दोनों पॉइंट जो हैं ये इसके वर्किंग है, चल रहे हैं, इनमें वैल्यू है। अगर इनमें से एक भी पॉइंट जो है वो उसकी वैल्यू फुल आ रही हो, यानी कि जिस तरह मुकम्मल मीटर चलता है तो ग्राउंड हो, तब भी माइक सही काम नहीं करेगा। अगर बिल्कुल वैल्यू ना आ रही हो तो फिर भी माइक नहीं चलेगा। तो इसलिए आप माइक के पॉइंट जो है इनको चेक कर लिया करें और उसके बाद माइक रिप्लेस करें। अब यहाँ से देखें, मैं ये सेंटर पॉइंट जो है इस सेंटर पॉइंट को मैं ब्लैक टेस्टिंग लीड से और यहाँ पर इसका वे चेक करता हूँ। तो आप ये देखें, यह पॉजिटिव पॉइंट है और ये बाहर वाला जो है ये कॉमन, यानी कि माइनस भी हम इसको कह सकते हैं। तो यहाँ से आप ये चेक कर लें, अगर यहाँ पर पॉइंट जो हैं 106 मॉडल के वो ना आ रहे हों तो आप यहाँ पर उनकी वैल्यू इस तरह चेक कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर वैल्यू हो और यहाँ पर ना हो तो आप जंपर करके माइक चला सकते हैं, माइक लगा सकते हैं। अब मसला ये है कि ये देखें मेरे पास ये न्यू यूनिवर्सल माइक 2 तारों वाला, तो इसको अगर हम रिप्लेस करेंगे तो बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि माइक को जब हम तब्दील करते हैं तो दूसरे फ़ोन पर जिस पर कॉल की जाती है तो शोर सुनाई देता है। उसके लिए आप 2 तरीके हैं, या तो आप इस तरह का माइक जो ओरिजिनल बोर्ड पर लगा हुआ मिलता है वो आप रिप्लेस करें,
या फिर उसके अलावा जैसे ये माइक है, इसको मैंने चाइनीज जो मोबाइल होते हैं उन पे जो ओरिजिनल माइक लगा आता है तो उसको मैंने रिमूव किया है और उसको रिप्लेस करना है। तो अब आपकी मर्जी है कि आपने कौन सा माइक जो है वो चूज करना है तब्दील करने के लिए, कि आप हीट गन की मदद से नोकिया के पुराने फोन में जो माइक लगा होता है वो लगाएंगे, या चाइना के मोबाइल में जो ओरिजिनल माइक कंपनी का लगा हुआ आता है वो आप लगाएंगे। दोनों सूरतों में ही शोर का मसला जो है वो हल हो जाएगा। आपने आगे अपनी आसानी देखनी है कि आप किस तरह आपको बेहतर लगता है। अब ओरिजिनल माइक का तो समझ में आ गया कि हीट गन से इसी तरह मैं इसको रिमूव करूंगा, रिमूव करके यहाँ पर इसको रिप्लेस कर दूंगा, तो यह तो काम आसान है। लेकिन अगर यूनिवर्सल माइक लगाना हो, यह जो नए माइक हैं इनको मैं साइड पे हटा देता हूँ, और ये जो सुराख है ये वाला, इसमें से मैं इस तरह माइक की जो दोनों तारें हैं इस तरह मैं इस सुराख में से दोनों तारें इधर निकाल देता हूँ साइड पे, और दोनों पॉइंट्स जो हैं इनको शोल्डर कर देता हूँ, इजाफी शोल्डर थोड़ा थोड़ा लगा देता हूँ, और जो वायर वाला पॉइंट है उसको मैं ब्लैक वायर से कनेक्ट कर देता हूँ, और जो सेंटर वाला पॉइंट है उसको मैं कनेक्ट कर देता हूँ रेड वायर से, जो कि माइक का पॉजिटिव पॉइंट है दोनों तरफ, बोर्ड में भी और माइक में भी। और इसके बाद हम इसकी वैल्यू जो है, इसके बाद हम इसकी वैल्यू को मल्टीमीटर से चेक कर लेंगे, तो आप देखें कि माइक जो है उस पर जो वैल्यू आ रही है ये परफेक्ट है। अगर टाँके लगाते वक्त कोई मसला हो जाए तो इस तरह डायरेक्ट मीटर चलता है, तो इसलिए आप चेक कर लिया करें, और चेक करने के बाद मोबाइल को फिट करें या कॉल करके उसको मज़ीद चेक करें। मैग्नेट प्लेट वगैरह मैं साइड पे हटा देता हूँ, और यह इसका है इनर पैड। इसको मैं यहाँ पर, ये आप देखें यहाँ पर दो सुराख होते हैं, तो उससे आप इसका सेंटर कर सकते हैं बआसानी। इसको आप लगाएं इस तरह, और यहाँ पर जो इसका गिलास होता है उसको भी आप फिट कर लें। और यह इसकी इनर बॉडी है, तो इस बॉडी में मोबाइल के बोर्ड को, सर्किट को डालकर अब मसला आ गया इसकी फिटिंग का। तो अब ये देखें कि कीपैड जो है इसमें ये सेंटर वाला ये जो पॉइंट है यहाँ पर हमने माइक के लिए जगह बनानी है, तो इसको हम थोड़ा सा कट कर देंगे, ताकि माइक के लिए यहाँ पर जगह बन जाए। अब ये देखें कि ये जो माइक के लिए जो सुराख है यहाँ पर वो भी बिल्कुल सामने है, और गिलास वगैरह साफ कर लें, और फिट करने से पहले एलसीडी को भी साफ करें, और इस तरह मोबाइल को फिट कर दें। इसमें सिम डालें, तो मोबाइल जो है वो ऑन हो चुका है। तो इतना करने के बाद आप इसको नंबर वगैरह डालकर चेक कर लें, तो ऐसा करने से शोर भी नहीं आएगा और माइक का जो मसला है वो भी हल हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ माइक रिप्लेस करने का यह तरीका और ये मालूमात आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमारे चैनल ज़ैन मोबाइल लैब को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को मुकम्मल देखा करें, अपना ख्याल रखें, अल्लाह हाफ़िज़।